कुर्बानी के दिनों में अगर ये इतने पैसे हैं तो उसको कुर्बानी करनी होगी। अब इसमें एक और गलती लोग क्या करते हैं, पूरे घर की तरफ से एक कुर्बानी कर देते हैं, एक बकरा ले आए। नहीं, हाँ, अगर आप मालिक निसाब हैं, आप पर ही कुर्बानी वाजिब है तो फिर ठीक है, आप एक बकरा कर लें या कुर्बानी बड़े जानवर में एक हिस्सा कर लें। लेकिन अगर आप पूरे घर वालों की कुर्बानी करना चाहते हैं तो फिर सबका हिस्सा अलग अलग होना चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता कि एक बकरे में 4 लोग हिस्सा मिला ले तो किसी की भी कुर्बानी नहीं होगी, याद रखिएगा, ठीक है। बड़े जानवर में 7 हिस्से होते हैं, बल्कि यहां तो मैं मशवरा दूंगा जिनको अल्लाह ने नवाजा है वो अपने घर वालों की, अपने बच्चों की भी कुर्बानी करें। नाबालिग बच्चों की कुर्बानी वाजिब नहीं है, मगर अल्लाह ने दिया है तो करनी चाहिए, हैं। हाँ, बालिग अफराद की कुर्बानी करेंगे, आप अपनी ज़ौजा की कर रहे हैं, अपने बालिग बच्चों की कर रहे हैं, भाई बहनों की कर रहे हैं, वालिदैन की कर रहे हैं, तो उनसे इजाज़त लेनी ज़रूरी होगी।